फ्रेंड्स, आज मैं रैम अपग्रेड करने वाला हूँ मेरे MSI लैपटॉप में। और MSI लैपटॉप का मॉडल देख सकते हो, मॉडर्न 15A5M। ये AMD प्रोसेसर वाला मॉडल है। तो मैं ये लैपटॉप ओपन कर रहा हूँ। मैं लैपटॉप ओपन करने के बाद मैं मेमोरी चेंज करूँगा इसमें, और मैं आपको दिखाऊँगा इसका मेमोरी कैसे चेंज होता है। तो ये स्क्रू है, ये सब खोलना होगा। ये खुला, ये खुल गया। ये दो स्क्रू नहीं खुल रहा है, तो उसके लिए अभी इसमें करंटली 8 GB रैम है, तो उसको मैं 16 GB एक्सपांड कर रहा हूँ। तो ये सब खुल गया है। देखिए, मैं यहाँ से इसको मैं सब खोलूँगा। इसको देखिए, हम इसको भी ऐसा देखिए, ऐसा खुल गया। देख सकते हैं, इसमें भी एक रैम 8 GB का लगा हुआ है, एक स्लॉट खाली है। और इसमें किंगस्टन का 512 GB का SSD लगा हुआ है। ये देखिए, ये है अपना CPU इंटेल का, सॉरी AMD का। और ये दो कूलिंग फ़ैन लगे हुए कूल करने के लिए। ये बैटरी है, और ये बैटरी का साइज़ क्या है, 4.6 AH। देख सकते हैं। अभी मैंने एक क्रूसियल का रैम लिया है अमेजोन से। मुझे 1800 का पड़ा है, 8 GB का। तो अभी मैं ये रैम, देखिए रैम मैंने निकाला है, देख सकते हैं। ये भी 3200 मेगाहर्ट्ज़ का है। तो इसको हम ऐसे इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, मैंने इंस्टॉल कर दिया। अब इसको असेंबल करेंगे और लैपटॉप चालू करके देखेंगे कि चल रहा है कि नहीं। ये लैपटॉप बूट हो रहा है। मैंने रैम इंस्टॉल करने के बाद लैपटॉप बूट हो रहा है, देख सकते हैं। ये बूट हो गया है। अभी हम चेक करेंगे इसमें कितना मेमोरी है। ये लैपटॉप प्रॉपर बूट नहीं हुआ है। मैं इसमें पासवर्ड डालूँगा, और मैं इसका प्रॉपर्टीज चेक करूँगा। ये देखिए, 16 GB रैम दिखा रहा है, आप देख सकते हैं। इसमें 16 GB रैम हो गया अभी। तो इसका काफ़ी इजी इंस्टॉलेशन था गाइस, आप लोग भी देख सकते हैं।